बचा है कि नहीं बचा है? खत्म। एम्बुलेंस को फुल लगाया किसी ने? तो इसके बाद मैं गाड़ी कैसे चलाऊंगा यार, मेरी फट गई उसे देख के, मेरी हिम्मत नहीं हो रही अभी चलाने की। मैं थोड़ा चलो चलो बचे भगवान बचा ले। क्या करना है? हाथ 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 हाथ। एक दो तीन। बचा ले भगवान इसे, बचा ले इसे।